राज्यवासी तातीरू मिला आश्वस्ति। नयगढ़ जिलार विभिन्न स्थान में वर्षा प्रबल खरा सांगक असह्य गरम गुड़गुड़ी आउट पाउट होता स्थानीय अंचलवासी आज सामान्य आश्वस्ति पाई। नयगढ़ जिलार विभिन्न स्थान में आज मध्याह्न आकाश में कलाहांडिया मेघ आसवा सह अंधकार घोटी कालबैशाखी प्रभाव में प्रबल बेगर पवन बहिता। यार किछि समय पर बिजुली घड़घड़ी गर्जन में सारा अंचल आलोकित होगा सह प्रकंपित होई कुआपथर सह प्रबल वर्षा होइछि। ब्यूरो रिपोर्ट, संस्कार टीवी ओडिशा।